मैं विकास कुमार, वेलकम माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों मैं आज आपसे एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही शानदार एक कार डेकोरेशन सिंपल सा दिखाऊंगा। तो प्लीज़ दोस्तों आपसे इसी रिक्वेस्ट है, वीडियो पे ऐसे ही बने रहिएगा। और इसका प्राइस जानना है तो प्लीज़ दोस्तों आप मेरे चैनल पे ज़रूर से ज़रूर कमेंट करिएगा। और कितने लागत में ये कार डेकोरेशन कंप्लीट हो चुका है तो मैं आप सभी को सब कुछ डिटेल में बताऊँगा। अगर आपको इसके बारे में जानना है तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल पर ज़रूर से ज़रूर कमेंट करिए। अभी के लिए दोस्तों बाय, एंजॉय माय वीडियो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।